सबसे गजब कमेंट देखने के लिए तैयार हो जाओ। नंबर 4, यहाँ पर अपना ग्रेट खली सर एक पोस्ट डालते हैं, उसमें कमेंट आता है कि सर मुझको उठा के मार फेंक दो। क्या भाई? क्या कह रहा है? नंबर 3, यहाँ पर अपने खली भाई पाउंड करके एक पिक्चर डालते हैं, इसमें कमेंट आता है कि सर पाउंड करके पूरी दुनिया को चूम लो। नंबर 1, यहाँ पर भी एक कमेंट आता है कि सर इंस्टाग्राम को इंस्टा किलोग्राम बना दो। अच्छा। नंबर 1, ये तो पहली बार वीडियो जहाँ पर सर लिपसिंग कर रहे हैं, तभी कमेंट आता है कि सर ऐसे लिपसिंग करके फेसबुक का करियर बर्बाद कर दो। तो गया बेटे।